जब मौसम बदलता है तो नन्हे बच्चे मौसम की तब्दीली से सबसे ज़्यादा मुतासिर होते हैं। कभी पंखा या एसी चलता है तो कभी बंद होता है। बच्चे अपनी जिस्मानी कैफियत से अपने वालिदैन को आगाह नहीं कर सकते कि उन्हें सर्दी लग रही है या नहीं, और इस वजह से बच्चों को ठंड लग जाती है, जिसका नतीजा फ्लू, गला ख़राब और खांसी की सूरत में निकलता है। और मेरी आज की वीडियो का मौजू भी बच्चों को बलगमी खांसी का इलाज है। मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आपको मुफीद मालूमात देगी, इसलिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ दिए गए बेल बटन को भी प्रेस कर लें ताकि आपको अगली वीडियोस के नोटिफिकेशंस मिलते रहें। बच्चों का रेस्पिरेटरी सिस्टम वीक होता है और उन्हें बहुत जल्द फ्लू, नज़ला, ज़ुकाम और खांसी हो जाती है। बच्चे इससे सबसे ज़्यादा परेशान होते हैं क्योंकि वो ना बड़ों की तरह बलगम निकाल सकते हैं, और अगर बच्चा ज़्यादा छोटा है तो वो बलगम को अंदर निगल भी नहीं सकता और उसके गले में और नाक में बलगम जमा रहता है। बलगम जमा रहने की पहली वजह पोस्ट नेजल ड्रिप है, जिसमें नाक से बलगम गले में गिरता रहता है और खांसी का सबब बनता है। दूसरी वजह एलर्जी या अस्थमा होना है, इसकी वजह से खांसी और बलगम बनता रहता है। तीसरी वजह इन्फेक्शन है, जो बैक्टीरिया या वायरस की वजह से होती है, और लंबे अरसे तक ये रहने से गले में और चेस्ट में बलगम जमा होती रहती है और खांसी रहती है। अब मैं आपको बहुत अच्छी होम्योपैथिक मेडिसिन का कम्बिनेशन बताऊंगी जो आपकी और आपके बच्चे की खांसी में बहुत ज़्यादा रिलीफ देगा, और इसके साथ एक बहुत अच्छी होम रेमेडी भी शेयर करूंगी जिसे इस मेडिसिन के साथ इस्तेमाल करके आपको बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। इस कम्बिनेशन में 4 मेडिसिन शामिल हैं जिनके नाम ये हैं: अपिकाक 30, एंटमटार्ट 30, जिस्टेशिया 30, कालीबाइक्राम 30। अपिकाक 30 बच्चों की बलगमी खांसी की बहुत ज़बरदस्त मेडिसिन है। बच्चों के अस्थमा में बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होती है। मरीज़ को सांस लेने में बहुत दिक्कत होती है। बच्चों के सीने से सीटी जैसी आवाज़ आए तो एपिकाक बहुत अच्छा काम करती है। खांसी बलगम वाली आती है और कई बार बच्चे खांसते खांसते उल्टी कर देते हैं जिसमें बहुत ज़्यादा बलगम निकलती है। इस कंडीशन में एपिकाक के बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिलते हैं। इस कम्बिनेशन की अगली मेडिसिन एंटीमोनियम टार्ट 30 है, जिसे एंटम टार्ट भी कहते हैं। बच्चों के फेफड़ों में इतना ज़्यादा म्यूकस या बलगम जमा हो जाता है कि उसकी घरघराहट की आवाज़ दूर से आती है, बच्चा उसे निकाल नहीं सकता। इसके साथ खांसी भी रहती है, लेकिन इसके साथ बलगम खारिज नहीं होता। ये मेडिसिन नमूनिया, एस्थमा और ब्रोंकाइटिस में बहुत अच्छा काम करती है। अगली मेडिसिन जिस्टेशिया 30 है। फ्लू और ठंड लगने के बाद रेस्पिरेटरी ट्रैक में बलगम के जमा होने को ख़त्म करती है। अगर फ्लू के शुरू में ही जिस्टेशिया इस्तेमाल कर ली जाए तो ये मर्ज़ को वहीं पर रोक देती है। एक्यूट वायरल फीवर में बहुत अच्छा काम करती है और खांसी को बिल्कुल ठीक कर देती है। खुश्क और बलगमी खांसी दोनों को ठीक करती है। खांसी दौरे वाली होती है और बार बार होती है। बच्चा खांसी कर करके निढाल हो जाता है। नेक्स्ट मेडिसिन कालीबाइक्राम 30 है। ये भी अस्थमा, नज़ला, ज़ुकाम वगैरह की बेहतरीन मेडिसिन है। इसमें लेटने के बाद खांसी बढ़ जाती है। म्यूकस या कफ निकलता नहीं, और अगर निकलता है तो बहुत चिपचिपा और लेसदार निकलता है। खांसी को बहुत जल्द ठीक करती है। बच्चों की नाक बंद हो, नाक से पीला सब्जी माइल बलगम निकले, ज़ुकाम नया हो या पुराना, ये बेहतरीन काम करती है। इन चारों मेडिसिन के 3-3 ड्रॉप्स आधे कप पानी में मिलाकर बच्चे को दिन में 4 मरतबा पिलाएं अगर कफ बहुत ज़्यादा आ रही हो। अगर बच्चा बहुत छोटा है तो चारों मेडिसिन का एक एक ड्रॉप 1 चम्मच पानी में मिलाकर बच्चे को दिन में 4 मरतबा पिलाएं। कुछ दिनों में जब खांसी का जोर कम हो जाए तो मेडिसिन को 3 बार कर दें एक दिन में। आपको इस कम्बिनेशन के बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। बच्चे के रेस्पिरेटरी सिस्टम में मौजूद बलगम आस्ता आस्ता कम होना शुरू हो जाएगी, खांसी कम होगी और बच्चे का नाक और गला भी साफ हो जाएगा। फ्रेंड्स, इसके साथ बहुत बेहतरीन होम रेमेडी भी आपको बताऊंगी। अनार का सीज़न चल रहा है। आप अनार के छिलके छाँव में खुश्क कर लें और इन्हें महफूज कर लें। जब सीज़न ना हो और आपको ज़रूरत पड़े तो 1 या 2 छिलके धोकर 1 गिलास पानी में डालकर अच्छी तरह पकाएं। जब पानी का 1 कप रह जाए तो इसमें 1 चम्मच शहद मिलाकर बच्चे को पिलाएं, या जिसको गले और खांसी का मसला हो उसे पिलाएं। अनार के सीज़न में ताज़ा छिलके भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ये बहुत अच्छी रेमेडी है। फ्लू ज़ुकाम के शुरू से ही इसे इस्तेमाल करेंगे तो आपकी तकलीफ में वाजिया कमी आएगी। ये अनार के छिलकों की चाय ज़ुकाम, खांसी और गले ख़राब को बिल्कुल ठीक कर देगी। आपको ये वीडियो कैसी लगी? अगर अच्छी लगी हो तो ज़रूर कमेंट्स में बताइएगा और इसे लाइक और शेयर भी ज़रूर कीजिएगा, और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। शुक्रिया।